अल्लाम वरहमतुल्ला पाकिस्तान और इंडिया इस वक्त शदीद गर्मी की लपेट में है जबकि शहरी मौसम गर्मा की बारिशों के इंतज़ार में हैं ताकि मौसम की शिद्दत से निजात पा सकें बढ़ते हुए दर्जा हरारत ने जहाँ शहरीों को तकलीफ में डाल दिया है वहीं गर्मी की वजह से कई बीमारियां भी जन्म ले सकती तो माहरीन लोगों को इन सात बीमारियों से खबरदार कर रहे हैं जो साल के गर्म तरीन दिनों में आपको अपना निशाना बना सकती है इनमें लो लगना मलेरिया फूड पॉइंजनिंग बुखार नगलेरिया महरीन का कहना है कि अगर आप अलामत को वक़्त पर पहचान जाएं तो आप इनसे बच सकते हैं वरना एक हीट स्ट्रोक दीगर नुकसान और कमजोरी का सबाब बन सकता है और जो अफराध दिल की बीमारी में मुबतला है उनको ज्यादा एहतियात करनी चाहिए क्योंकि गर्मियों में दिल के दौरे का खतरा भी बढ़ जाता है क्योंकि पानी की कमी की वजह से खून कम हो जाता है जिसकी वजह से दिल के लिए इसे पंप करना मुश्किल होता है इसकी वजह से शरीनों में खून जमने का मिकान बढ़ जाता है जो हार्ट अटैक का सबब बन सकता है जैबा तीस के मरीज भी खतरे की जद में होते हैं क्योंकि ज़्यादा पेशाब आना एक आम अलामत है इसलिए इस गर्म मौसम में जिसम से पानी का अखराज ज़्यादा होता है तो आप बात करते हैं कि इस तरीन गर्मी के मौसम में आप इन बीमारियों से कैसे बच सकते हैं तो नंबर एक पर है कीड़ों से बचाव की अद्वियात इस्तेमाल करें मच्छर और खटमल डेंगू और मलेरिया जैसी बीमारियां फैलाने का सबब बनते हैं इनसे बचाव के लिए अद्वियात का इस्तेमाल करना चाहिए वरना इन कीड़ों के काटने से कई बीमारियां जन्म ले सकती हैं जिनमें खारिश बेचैनी और संगीन बीमारियां तक शामिल है तो इसलिए जरूरी है इन कीड़ों से किसी भी तरीके से बचा जाए और मच्छर दिन में किसी भी वक्त काट सकते हैं लेकिन सुबह और शाम के वक्त ये ज्यादा एक्टिव होते हैं और गर्मियों में ज्यादा पाए जाते हैं इसलिए इनसे बचें नंबर दो पर है कपड़े ढीले पहने ढीले और हल्के रंगों के लिबास का इंतजाम करें और लिबास ऐसा हो जो हवादार भी हो और पसीना भी जजब कर सके अगर आप मच्छरों के काटने के वक्त बाहर हैं तो पूरी पेंट या ट्राउजर पहने और साथ फुल बाजू शर्ट पहने इसके अलावा बंद जूतों का इस्तेमाल करें अगर आप शाम के वक्त पार्क में जाएं तो जरापेट टखनों से ऊपर करें और शर्ट को पेंट के अंदर रखें। नंबर तीन पर है पानी अच्छी तरह पिए अपने जिसम में नमकियात और पानी का तोजन बरकरार रखना चाहिए खास तौर पर पानी के जरिए अल्कोहल और कैफीन वाले मशरूबात से परहेज करना चाहिए अपने जिस्म को ठंडा रखने के लिए खीरे का जूस नारियल का पानी नीम्बू का जूस एक चम्मच समुद्री नमक या गुलाबी नमक के साथ पानी इस्तेमाल करना चाहिए नंबर चार पर है गर्मे वर्जिश करें वर्जिश करने के लिए दिन के ठंडे वक़्त का इंतखाब करें यानी जब सूरज की गर्मी कम हो जैसे सुबह या शाम के वक्त अगर मौसम गर्म और नमी वाला हो तो ज्यादा सख्त और ज्यादा देर तक एक्सरसाइज नहीं करनी चाहिए इसके अलावा वर्जिश करने के लिए किसी ठंडी जगह का इंतखाब करना भी पूरा नहीं होगा जैसे जिम मॉल या घर में कोई ऐसी जगह जहां गर्मी ज्यादा ना हो ऐसा करने से आपके जिसम को बहुत ज्यादा थकावट महसूस नहीं हो नंबर पाँच पर है खाना बाहर मत खाएं। ठंडे खानों को ठंडा और गर्म खानों को गर्म रखना चाहिए जब भी आप खाना खा चुके हों तो बचे हुए खाने को फौरन रेफ्रिजरेटर में रख देना चाहिए दो घंटे से ज्यादा देर तक खाना बाहर नहीं रखना चाहिए अगर दिन ज्यादा गर्म हो तो ये वक्त सिर्फ एक घंटा होना चाहिए इस बात का ध्यान रखें कि खाने की चीजें ठंडक या गर्मी से बचाने वाली थैलियों में बंद हों। कैफीन और तेल से भरपूर चीजें और तले हुए या पैक शुदा खाने कम कर देने चाहिए ताज़ा फलों और सब्जियों का इस्तेमाल बढ़ा देना चाहिए खास तौर पर कच्चा सलाद और ऐसे फल खाने चाहिए जिनमें पानी ज्यादा हो जैसे खीरा तरबूज आम किन्नो खरबूजा और गाजरे वगैरह इस मौसम में खास तौर पर घर में पके हुए ताज़ा और साफ सुथरे खाने खाने चाहिए घर में खाने को दुरुस्त दर्जा हरारत पर रखना चाहिए और जितना हो सके बाहर का खाना कम से कम करें थोड़ी सी भी लापरवाही से मुख्तलिफ इकसाम के इन्फेक्शन हो सकते हैं, लिहाजा खाने और पीने में एहतियात जरूर करनी चाहिए नंबर छह पर है सन ब्लॉक का इस्तेमाल करें इसमें कोई शक नहीं कि धूप वाइटामिन डी का बहुत अच्छा जरिया है लेकिन अल्ट्रा वायल्ट शुआ का नुकसान शदीद और तवील मुदती हो सकता है जब भी आप बाहर हों तो अपने जिसम के खुले हिस्सों आरोप सनस्क्रीन लाजमी लगाए इसे अपने जिसम पर घर से बाहर निकलने से कम से कम 30 मिनट पहले लगाएं। जब भी अपने घर से बाहर निकलें तो टोपी या कपड़ा वगैरह सर के ऊपर लाजमी रखें और अपने साथ पानी की एक बोतल जरूर रखें और हर 20 से 30 मिनट के बाद पानी के घूट पीते रहें। अगर मुमकिन हो तो एक स्प्रे साथ रखें जिसको पानी में थोड़ा अरके गुलाब डालकर तैयार करें और वक्फे वक्फे से इस स्प्रे से चेहरे को ठंडा रखें नंबर सात पर है गर्म पानी में नहाने से परहेज करें नेगलेरिया फलेरी को गर्म पानी बहुत पसंद होता है इसलिए कोशिश करें कि स्विमिंग पूल या पानी वाले टब में क्लोरीन शामिल करने के बाद नहाए इस लाइलाज और हलाकत खेज मर्ज ऐसी जितना ज्यादा मुमकिन हो बचना चाहिए तो उम्मीद है इस वीडियो में बताए गए तरीकों पर अमल करते हुए आप गर्मी और इन खतरनाक किस्म की सात बीमारियों से बचने की पूरी कोशिश करेंगे अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा अल्लाह हाफिज